नमस्कार। योजना की रसोई में आपका स्वागत है। इस समय जो कोविड-19 का टाइम चल रहा है उसमें हमें सबको अपना ध्यान रखने की बहुत ज़रूरत है। हमें अपनी इम्यूनिटी बढ़ानी है। तो एक काढ़ा है जो मैं घर पे बनाती हूँ और सबको पिलाती हूँ, वो बहुत फ़ायदेमंद है और वो आपके किचन के सामान से ही बन जाएगा। तो मैं आपको वो सिखाने जा रही हूँ, तो उसे आप लोग इस्तेमाल कीजिए और अपनी इम्यूनिटी बढ़ाइए। तो चलिए हम बनाते हैं। एक पैन में 1.5 लीटर पानी बॉईल करने रख दिया है। इस 1.5 लीटर पानी से करीब 6 जनों के लिए एक दिन में पीने के लिए काढ़ा बनता है। तो हम इस 1.5 लीटर पानी को सब चीज़ें डालने के बाद बिल्कुल आधा कर देंगे। बॉईल करते करते ये पानी बिल्कुल क्वांटिटी में आधा रह जाएगा। तो चलिए मैं चीज़ें डालना शुरू करती हूँ। ये मैंने 1 टेबल स्पून ज़ीरा डाला है, 1 टेबल स्पून अजवाइन, करीब 15-20 साबुत काली मिर्च, 15-20 लौंग, 7-8 तुलसा के पत्ते, करीब 10 छोटी वाली हरी इलायची, 1 इंच करीब बड़ा दालचीनी का टुकड़ा, पीस मैंने अदरक का ले लिया है जिसको कि अच्छी तरह कुचलकर और वो डाल दिया है। टीस्पून हल्दी, 1 टीस्पून काला नमक। इसमें करीब हम 10 चीज़ें डालते हैं। इसे मैंने अच्छी तरह से मिला दिया है। अब इसकी आंच मैं सिम कर देती हूँ और सिम पर हम इसे पकने देंगे जब तक कि इसकी क्वांटिटी आधी ना रह जाए। काढ़ा पक के बिल्कुल आधी क्वांटिटी रह गई है। अब मैंने इसकी गैस बंद कर दी है। अब इसको मैं छान लेती हूँ। अब आप इस काढ़े को बनाइए, पीजिए और स्वस्थ रहिए।